माय फेयर विला से। इसमें मार्किंग की चल रही है, यहाँ पे हम लोग मार्किंग दे रहे हैं। इसके बाद पाइपिंग की भी बताऊंगा मैं आपको, ठीक है। इसी तरह हम प्यार देते रहिए, इसी तरह वीडियो को शेयर और सब्सक्राइब करते रहिए। आप लोगों को और आगे चल के और अच्छे वीडियोस मिलेंगे आपको, और अच्छी तरह से देखिए आप लोग। अभी मार्किंग की वीडियो तो देख रहे हैं, आगे पाइपिंग की भी वीडियो बताऊंगा मैं आपको, पाइपिंग किस तरह कर रहे हैं, क्या नहीं, आपको मेजरमेंट कैसा होता है क्या नहीं, और इंस्टॉलेशन भी बताएंगे, सर्विस भी बताएंगे आपको इंशाल्लाह। ये पाइपिंग देखिए आपको किस तरह मार्किंग दे रहे हैं पाइप का, और भी अच्छे अच्छे वीडियोस आप तक पहुँचाएंगे इंशाल्लाह हम लोग। थैंक यू सो मच। इस वीडियो को से ज़्यादा शेयर करिए। आप लोगों का प्यार इसी तरह हम लोगों को मिलता रहेगा इंशाल्लाह।